जी अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू लाहौर स्टेट व्यूअर्स। मैं सलमान मखतूब आपसे मुखातब हूँ। +9234004997 मेरा मोबाइल नंबर है। आप मुझे रेगुलर कॉल कर भी कर सकते हैं और व्हाट्सएप पर भी मैं अवेलेबल हूँ। व्यूअर्स, आज हम आपको DHA मुल्तान में एम ब्लॉक का ओवरव्यू देंगे। एम ब्लॉक में जैसे आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, हम ये सेंटर स्केल से ड्रोन वीडियो स्टार्ट हुई है। एम ब्लॉक में इस टाइम काफ़ी अच्छी हेल्दी एक्टिविटी चल रही है कंस्ट्रक्शन की। यहाँ अभी अब मुख्तार अंदाज़े के मुताबिक अगर कम से कम भी यहाँ पर मोर देन 50 घर अभी अंडर कंस्ट्रक्शन है। कुछ कंप्लीट भी हो चुके हुए हैं और कुछ अंडर कंस्ट्रक्शन है। यहाँ पर एक कनाल की कैटेगरी होती है और यहाँ पर अगर हम रेट की बात करें तो तकरीबन यहाँ पर 1 करोड़ 5 से लेकर इस टाइम 1 करोड़ 10-15 तक आपको नॉर्मल प्लॉट मिल जाता है लोकेशन के हिसाब से। अगर आपको कोई कैटेगरी प्लॉट चाहिए तो वहाँ पर 1.25 से लेकर 1.40 तक रेट है लोकेशन के हिसाब से। वो जैसी लोकेशन होगी एम ब्लॉक में उस तरह, क्योंकि इसमें काफ़ी 1500 की नंबरिंग है। घर यहाँ पर आपको हर कटिंग में नज़र आएंगे, स्कैटर्ड में हर गली में घर नज़र आ रहे हैं। 70 फुट रोड, ये अभी आप अब 80 फुट रोड देख रहे हैं, इसके ऊपर भी काफ़ी अच्छी कंस्ट्रक्शन है लोगों का। एम ब्लॉक में काफ़ी अच्छी डेवलपमेंट है। लिटिगेशन वगैरह अभी कोई नहीं है, कोई पॉकेट नहीं है जिसका आप एम ब्लॉक में किसी भी एरिया को टारगेट कर सकते हैं अपने बजट के हिसाब से। तो एम ब्लॉक को ज़रूर देखें कंस्ट्रक्शन के लिए। एम ब्लॉक में कमर्शियल के लिए भी एक अच्छी गुड न्यूज़ है कि यहाँ पर अभी 2-4 मरला कमर्शियल प्लाजा अंडर कंस्ट्रक्शन है, जो अगले 6-8 माह में तकरीबन वो भी कंप्लीट हो जाएंगे। तो यहाँ पर जो कमर्शियल नीड्स होंगी उसमें के लिए बेसिक जो आपके डिपार्टमेंटल स्टोर वगैरह वो भी आ जाएंगे। तो आपको यहाँ पर एम ब्लॉक के लिए जो ब्रेड वगैरह इवन बेसिक नीड्स भी चाहिए होंगी वो भी कंप्लीट हो जाएंगी। तो एम ब्लॉक में आगे काफ़ी स्कोप है। यहाँ पर मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि यहाँ पर अगले 6 माह में मज़ीद कोई ये घरों की तादाद 100 के करीब चली जाएगी जिस स्पेस पे जा रहा है। उसकी DHA ने एक बड़ा अच्छा एडवांटेज दिया हुआ है, जिसके लास्ट ईयर से ही DHA ने आपको मुल्तान वालों ने आपको ऑफ़र किया था कि आप यहाँ पर हाउस कंस्ट्रक्शन शुरू करें और आपको 100% वेवियर होगा। वो तकरीबन इस साल अगस्त में कंप्लीट हो रहा था, लेकिन DHA ने इसको एक्सटेंड कर दिया है। अगर तो आप नेक्स्ट अप्रैल तक घर कंप्लीट कर लेते हैं तो आपको तकरीबन इस टाइम 100% जो 21 लाख डेवलपमेंट चार्जेज है वेव ऑफ मिलेगा। अगर जून तक करेंगे तो 80% वेव ऑफ है, और अगर अगस्त तक जाएंगे तकरीबन वहाँ पर 50-60% तक आपको डेवलपमेंट चार्जेज का वेव ऑफ मिलेगा। उसमें आपकी अच्छी खासी कॉस्ट ये भी बच जाती है। ये अट्रैक्शन की वजह से काफ़ी घर शुरू हुए थे। एम ब्लॉक रेकमेंडेड है फुली घर बनाने के लिए। आपका अगर बजट है 100 के करीब से 1 करोड़ 25 का, बेस्ट ब्लॉक यही है एच के अलावा इस टाइम, जिसमें सबसे ज़्यादा घर बने हुए हैं। तो इसको आप ज़रूर कंसिडर कीजिएगा। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आएगी। नेक्स्ट वीडियो हम क्यू ब्लॉक की देखेंगे। +9234009967 मेरा मोबाइल नंबर है। आपको अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। ओके जी, अल्लाह हाफिज़।